अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा माइंड मेरी टेक्नोलॉजी चैनल में आप फ्रेंड्स का वेलकम। तो फ्रेंड्स, आज हम जो है एक टेक्नो का मोबाइल है, तो उसकी जो है चार्जिंग बेस चेंज करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप दोस्तों रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि आने आने वाली वीडियो आप सब दोस्तों तक पहुँच सके। तो फ्रेंड्स, ये मोबाइल है टेक्नो कॉमन 12 मोबाइल है ये। तो आज हम जो इसकी चेंज करेंगे वो ये चार्जिंग बेस है। तो मैं आपको ये लगा के चेक करा देता हूँ कि ये मोबाइल जो है ये चार्ज नहीं कर रहा। तो आज हम जो है इसकी वो चार्जिंग बेस है चेंज करेंगे और साथ आपको इसका तरीका बताएंगे। तो ये मैं चार्जिंग बेस लगा रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं कि ये ऑन नहीं हुआ। इसका जो चार्जिंग बेस है वो ख़राब है। तो चले हम मोबाइल को जो ओपन कर लेते हैं। तो मोबाइल को हम बैक कवर ओपन करेंगे। सबसे पहले हम जो है इसकी सिम ट्रे निकाल लेंगे। ये पिन है हमारे पास, इससे हम इसकी सिम ट्रे निकाल देते हैं। तो उसके बाद हम इसका जो बैक है वो ओपन करते हैं। ये बैक जो है ओपन कर लिए। तो इसको आप देख सकते हैं, यहाँ से आपने फिंगर को नीचे दबा के रखना है ताकि फिंगर जो है हमारी वो बैक कवर के साथ ना ओपन हो। देख सकते हैं मैंने फिंगर को दबाया तो वो नीचे लग होगी। ठीक है फ्रेंड, ये बैक कवर इसका इजीली उतरेगा। तो उसके बाद हमने चार्जिंग बेस करनी चेंज तरफ। हम ये ऊपर वाली साइड जो बिल्कुल इसको नहीं खोलेंगे। मोबाइल को अब मैंने पावर ऑफ कर दिया था। तो हम जो है चार्जिंग बेस चेंज करने के लिए इसका ये नीचे वाली साइड है जस्ट ये ओपन करेंगे। तो ये मेरे पास स्क्रू है, ठीक है, इससे मैं इसको ओपन करता हूँ। स्क्रू सारे इसके ओपन करेंगे। आप देख सकते हैं स्क्रू जो हमने ओपन कर लिए। और इसको भी हम ओपन कर लेते हैं। चेक कर सकते हैं स्क्रू जो तकरीबन मैंने सारे ओपन कर लिए। तो अब मैं ये बैक ओपन ये चीज़ इसकी तरह आई। तो ये स्टेप हम सबसे पहले इसकी चार्जिंग वाली स्टेप उतारेंगे। उसके बाद वायर उतार लेंगे। वायर हम कटर से इसका ये लॉक लगा होता है, इस लॉक को हम ऊपर उठा देंगे तो ये अलग हो जाएगी। उसके बाद हम ये जो नीचे वाला बोर्ड है इसको निकाल लेंगे बाहर। तो आप चेक कर सकते हैं मैंने जो बोर्ड है या चेक कर सकते हैं ये बोर्ड मैंने इसका बाहर निकाल लिया है, देख सकते हैं आप। तो अभी हम इसकी चार्जिंग बेस जो है यहाँ से उतारेंगे और इस पर न्यू चार्जिंग बेस जो है वो लगाएंगे। तो मैं एक हॉट एयर की मदद से इसकी जो है चार्जिंग बेस वो उतारता हूँ। थोड़ी सी हम पेस्ट जो है वो लगा लेते हैं। वाटर मैंने थोड़ी कम रखी है तो ये बोर्ड जो है ख़राब ना हो। तो ये देख सकते हैं जैक मैंने उतार लिया है।
तो अभी हम इसको यहाँ से उतार लेते हैं, ठीक है। तो हम जो है न्यू चार्जिंग बेस है वो अप्लाई करते हैं। इसके चार्जिंग बेस हम निकाल लेते हैं। तो ये मेरे पास न्यू चार्जिंग बेस है, तो ये हम इसको अप्लाई करेंगे। मैं इसको यहाँ पे सेट कर लेता हूँ। तो ये हम यहाँ पे ये चार्जिंग बेस अप्लाई करेंगे। हम इसकी थोड़ी सी एडजस्टमेंट कर लेते हैं। हम इस बेस को थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं। एडजस्ट करने के बाद हम इसको सोल्डरिंग आयरन की मदद से इधर जो है फिक्स करेंगे। तो दोस्तों फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को लाइक भी कर दें। अभी हम इसको यहाँ पे सोल्ड करेंगे। आयरन की मदद से सोल्डिंग है, तो इसको ये सोल्ड करते हैं। अभी हम इसको एक जगह पे एडजस्ट कर लेते हैं और ये चेक कर सकते हैं। इसको मैंने सोल्ड कर दिया, तो हम इसको चारों तरफ से अच्छी तरह से सोल्ड करेंगे। ये आप चेक कर सकते हैं कि सोल्ड हो गया। इसको नीचे वाली साइड से मैं ये जॉइंट पे जो सोल्डिंग लगा दूँगा, और ये चेक जो है बिल्कुल लूज ना हो। ये आप चेक कर सकते हैं मैंने फिक्स कर दिया। अभी मैं इसको जो बैक पॉइंट है वो सोल्ड करता हूँ। आप चेक कर सकते हैं मैंने पॉइंट भी बैक के सोल्ड कर दिए। हम इन पॉइंटों को अच्छी तरह सोल्ड करेंगे। पॉइंट जो है अच्छी तरह से सोल्ड कर ली, आप देख सकते हैं पॉइंट अच्छी तरह से सोल्ड हो गए। आगे मैं आपको एक पिक्चर शेयर कर देता हूँ, आप उसमें देख सकते हैं। तो अभी ये मोबाइल जो हमारा है, इसको हम ये बोर्ड लगा के चेक करते हैं। तो चलिए फ्रेंड, मैं आपको ये पहले चेक करा देता हूँ। जिस पहले केबल से चेक किया था, अभी हम उसी केबल से इसको दोबारा चेक करते हैं। तो देख सकते हैं आप, ये इसका जो चार्जिंग लोग है ये शो हो गया। इसकी चार्जिंग 1% है। तो ये मोबाइल हमारा जो है बेस जो हमने चेंज की है ये ओके हो गई है। तो अभी हम इसको यहाँ से निकाल लेते हैं दोबारा। तो ये इसके जो रबड़ से साथ इनको हम दोबारा अपनी जगह पे लगा देंगे। हैंड फ्री वाली भी हमने लगा दी है। तो ये चार्जिंग वाली हम लगा देते हैं, जेक वाली। तो अभी हम इसको यहाँ पे रख के पैक करते हैं। ये हम चार्जिंग जो स्ट्रिप है इसको यहाँ लगा देते हैं। सॉरी, सबसे पहले हम जो वायर है, सिग्नल वायर, इसको लगा लेते हैं। इसको लगा के हम फिर वायर
को जहाँ पर बैठती है वहाँ से उठा के इसको यहाँ से लॉक कर देंगे। लॉक हो गई है। और हम जो है ये अभी अब चार्जिंग स्ट्रिप लगाते हैं। और इसके बाद हम जो इसका बैक कवर है जो हमने सिर्फ चार्जिंग बेस रिप्लेस करने के लिए ओपन किया, तो हम इसको यहाँ पर रख देंगे। तो स्क्रू लगा देते हैं सारे। ये आप चेक कर सकते हैं कि मैंने इसके स्क्रू लगा दिए हैं। और चार्जिंग बेस करने के लिए जो मैंने आपको तरीका बताया है कि आपने जल्दी चार्जिंग बेस चेंज करनी है तो आप इसका ये नीचे वाला सिर्फ साइड ओपन करेंगे, बाकी आपको मोबाइल ओपन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जस्ट आप नीचे वाली साइड जो है वो ओपन करेंगे तो आपकी चार्जिंग बेस क्विक और फास्ट चेंज हो जाएगी। मैंने लगा दिए, एक रह गया तो वो भी लगा लेते हैं। उसके बाद हम दोबारा से चार्जिंग चेक करेंगे और बैक कवर फिक्स करेंगे। मैं दोबारा से आपको चेक करा देता हूँ। आप चेक कर सकते हैं आइकन दोबारा से शो हो रहा है। 1% है। मैं अभी इस पर बैक कवर लगा देता हूँ। और जो हमने इसकी सिम ट्रे निकाली थी वो भी हम लगा देते हैं वापस। तो ये मोबाइल जो हमारा ये रेडी हो चुका है। तो मैं इसको फुल पैक कर दिया है, तो मैं अभी इसको चार्ज लगा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो थी वो टेक्नो कॉमन 15 की थी, जिसमें मैंने आपको चार्जिंग बेस चेंज करके दिखाया। और आप भी इसी तरीके से चार्जिंग बेस चेंज कर सकते हैं। अगर आप दोस्तों को ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इस वीडियो से मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।